चाउल खीरी हूँ आम ओडिशार गोटे ऑथेंटिक डिश। एमती कि दी प्रकार चाउल खीरी आम देखी था ना, जोटा कि लक्ष्मी पाखे पूजा होता है धला चाउल खीरी। आ गोटे बाहाघर जोटा खाई था ना, सेटा टिके ऑफ व्हाइट कलर जमती आज जो खीरीटा मुझे करुच्ची। आम भाभी था से बोध हुए खुआ पका जापाई कि एते टेस्टी लगुच कलरटा भी एमती आसी। एक्चुअली बिना खुआरे ना आम सुगर को क्यारामेलाइज करके एमती खीरी कर बहुत बढ़िया बनी थाए। चलतु रेसिपी आरंभ करवा। एठी 1.5 कप चाउल मु बतुरई। छोट कप जो चाहा कप थाए ना, से 1.5 कप चाउल मु नहीं। आपन चाहिए बासुमती चाउल यूज करें, ना जो बासुमतीर खंड खंड छोट छोट चाउल भी दुकान में मिले, से भी खीरी बहुत बढ़िया होता है। यहाँ हूँ नुआ चाउल और बासुमती चाउल। तो 15 मिनिट पूर्व ना मुझे भिजे रखी थी। भिजे रखा द्वारा यहाँ जल्दी सीझी जाए और पूरा मिसी जाए क्षीर सांगरे। एवं या 2 ରୁ 3 थर भल कि धोई नहीं कि पानी निगाड़ी नहीं आसवा। मुझे गोटे कुकर नहीं जाऊँगी चाउलटा को रांधिबाई कि चाउल को 2 ରୁ 3 थर मुझे भल कि धोईकी पानी निगाड़ी देती से कुकर रे नहीं जा। बर्तमान आम ए पानी मिक्स करवा। एक्चुअली नॉर्मली भात जो आम करता ना चाउलर 2 गुण अथवा 3 गुण नहीं था कुकर रे रांधिबाई कि, किंतु मुझे 5.5 गुण अथवा 6 गुण पानी नौची। कहीं पानी निहाती अधिका दरकार। भातटा को भल कि सीझेले जदि पानी कम हो कुकर तले लगे कि भातटा पोड़ीज से कि बहुत अधिका पानी मु नहीं। बर्तमान आपको आम कुक करवा जितेबाला 2टा सीटी दब तापर फ्लेम को बंद करिकी आपको 15-20 मिनट पर्यंत छाड़ीदब। तापर मुझे चेक करके देखा फ्लेम को ये आम ऑन करनबा। मुझे गोटे बड़ जगह नहीं जाइए। आम क्षीर को फुटेबा। क्षीर को फुटेया पूर्व प्रथम आम सुगर क्यारामेलाइज करवा, चीनी को क्यारामेलाइज करवा, जहाद्वारा कि खीरीटार कलर आसो जमी बाहागर खीरी होता है से प्रकार। से प्रथम जगटी को भल कि गरम होगा दबा। तापर ए गोटे चामच चीनी नहीं जावा। गोटे चामच आ अध चामच मुझे नहीं 1.5 चामच टोटाल चीनी नहीं जावा। आ जो चीनी आप ने ना हाई फ्लेम जमार भी करेंगे से टाइम रे गरम है जगटा फ्लेम को स्लो कर से चीनी पकेबे। बर्तमान आप देखिपे चीनीटा पोड़ी पोड़ी आसला और मेल्ट हो आसला। आपको टिके गोले नवा ना जो जगह चीनी पोड़ी ना से डार्क हो जदि खीरीटा गंधेब अधिका पोड़ा द्वारा मिसईदेले चारिपटू चीनीटा सामान होगी क्यारामेलाइज हम। टिके समय पर्यंत स्लो फ्लेम रे आपको आम मेल्ट होगा दबा और कलर चेंज होगा दबा। बर्तमान देखिपे चीनीर कलरटा पूरा चेंज हो जाए। अध ग्लास पानी से ढालीदबा, ना चीनीटा जदि अधिका पोड़ीज क्षीरीर स्वादटा बिगड़ी से जमारू चीनीटा को अधिका पोड़ेनि। चीनीर कलरटा चेंज होगापर से तुरंत आप पानी पकईदेवे। देखिपे स्पून ने केमती चिपकी जाऊँगी चीनी गुड़ाक। एमती गोलेवा द्वारा धीरे धीरे स्पून रू भी छाड़ी पड़ेब से जो चीनी गुड़ाक पानी रे मिक्स होपर ए क्षीर मिसेबा। 2 लीटर क्षीर मुझे नौ आईटा हूँ क्रीमी मिल्क। डेरी वाला क्षीरटा यूज करंतु। मु डेरी रू एटा को आनी। एक्चुअली से क्रीम अथवा जो आमर चिकन अंशटा मिक्स होती थाए ना से क्षीरीटा भी स्वादिया होता है। 2 लीटर क्षीर मु मिक्स कर नहीं। मु जमार भी पानी मिसेबी जहाद्वारा कि क्षीरीटा बहुत टेस्टी बनब। टिके गोले नवा आवाको फुटिया को दबा। मझे मझे आपको गोलौथुबा फ्लेम को मु हाई कर देछि। टिके टिके गोले नेबी फुटिला परे आपनको देखौछि। बर्तमान क्षीरटा फुटी आसलानी। आ गोटे थर आपको गोले नवा। फ्लेम को मु स्लो कर देछि। कुकरटा 2टा सीटी देला परे 5 मिनिट पर्यंत स्लो फ्लेम रे मुआको भातटा कुक कली। एक्चुअली बर्तमान कुकर बांफ पड़े जाइए। आपको खोलिकी चेक करवा। पाखर मु आपको देखौछि। आपन देखि पारुथिबे चाउलटा ना पूरा नरम हो जाइए आ बहुत बढ़िया मिसी जाइए। अधिका पानी आम प्रथम एथिरे देइथिले सेतिपई कि मु आशा करुच्ची तले लागी नथिबो। जदि तले चाउलटा लागी जाउछि ना जो पोड़ा बास्नाटा पळे आसीबो खीरीर स्वादटा खराब हो। गोटे डंकी रे टिके गोले नबा। आप देखिपे बहुत बढ़िया कुक होती एकदम पेस्ट भाया हो जाए हाथ में धरला बेलू। आ तलू जमा भी लगे कहीं अधिका पानी आम नहीं। डंकी रे एमती आपको गोले नबा 4-5 मिनिट पर्यंत लगातार गोलेवा द्वारा यहाँ मिक्स होगी पेस्ट आकार हो। प्रथम जदि चाउल को आम एमती एकदम पेस्ट करके क्षीर पकाचे ना क्षीर घोरवा दरकार नहीं। जल्दी खीरी तैयारी हो फटाफट तैयारी हो। जमती कि चाउल खीरी गाँ मानक करती ना डायरेक्ट चाउल को पकईकी घोरती केते अधिका समय लगी थाए सेमती जमारू लगभग फटाफट होगी चाउल खीरीटा तैयारी हो। आ क्षीरटा भी गाढ़ा हो। आप देखिपे केते मोटा और एकदम पेस्ट भाया हो। चाउलटा पूरा छोट छोट होगी दिशुची।
एबे गोटे काम करवा जो क्षीर को आम गरम करचे ना से क्षीर रु किछिटा एथिरे आम मिक्स करनबा। मिक्स करने द्वारा यहाँ आउरी पतला हो आर जो कंसिस्टेंसीटा तापर आम क्षीर सांगे मिक्स करवा। टोटाल मिसेबे नहीं गोटे दुटा कप खंडे एथिरे मु मिसेई नेली क्षीर को फुटुला जो क्षीरटा ना से गोटाक कैरामेलाइज क्षीरटा चाउल सांगे भल कि क्षीर को मिक्स करनबा। चाउलटा मोटा थिला बेले जदि आम क्षीर में मिसौचे ना काले बिंडा हो प्रोसेस करने द्वारा चाउलटा लिक्विड हो पूरा जितेबाला क्षीर में आम ढाली देले आउ गोटा है कि चाउल रही क्षीर सांगे फटाफट यहाँ मिक्स हो आ फुटे देवा परे क्षीरीटा मोटा भी हो आउ टिके आम क्षीर आ चाउल को गोले नबा। आपन देखि पारुथिबे केते स्मूथ कंसिस्टेंसी रे एटा ऑलरेडी तैयार हो सारलानी। वर्तमान आम याकु नै कि क्षीर सांगे मिक्स कर दबा। क्षीर रु आम टिके नै कि चाउल सांगे मिसेइथिले आपन देखि पारुथिबे एकदम पोरिंग कंसिस्टेंसी रे अछि चाउल आ क्षीर मिक्सटा सेति पई बिल्कुल भी ना एटा ए बड़ जगह रे लागिबो ना पोड़िबो बहुत बढ़िया कंसिस्टेंसी अछि। वर्तमान आम सब जिनस को मिसई नवा गोटे थर फ्लेम को स्लो करदबा आउ आराम से आपको फुटिया दबा अध घंटे घंटे पर्यंत यहाँ फुटिकी मोटा है पर्यंत ये जो जगटा आप देखुं ना ए 2-3 आंगुल जो कम है पर्यंत क्षीर और पानी मात्रा आपको आम फुटेबा आ मझे मझे गोले नवा स्लो फ्लेम करने द्वारा यहाँ किसी भी जलनी आराम से भलरे यहाँ फुटब से छाड़ीदबा किसी समय पर मुझे आपको चेक करके देखौछि। वर्तमान आप देखिपे यहाँ पूरा बहलिया हो गलानी आ उपरू केते कम हो जाए क्वांटिटीटा 20 मिनिट पर ही सारा या फुटबार ठंडा है यहाँ आहरी मोटा हो चीनी पकईने एम चीनी वर्तमान पकेबा आ टेस्ट हिसाब से आप चीनी पकेबे जी परिमाण आपन को दरकार। मु तो नॉर्मल जो आम अनुमान पकई था ना सेमती चीनी पकेबी थाई नहीं जाइए प्रथमे मुझे अधा थालिया चीनी ता संगे आउ टिके भी चीनी मिसई नेबी बोध हुए एते गुड़ाए क्षीरी ना मीठा कम पड़ो आउ टिके चीनी मिसई नबा। आपन चाहिए एथिरे सुगर फ्री टैबलेट भी पकई पारिबे जदि आपन किछि भी प्रॉब्लम अछि रोग अछि किछि भी आपन को ताले सुगर फ्री टैबलेट भी यूज करि पारिबे। आउ गोटे थरा को फुटिया दबा कहीं चीनी पकेवा द्वारा ना चीनी रो कंचा फ्लेवरटा क्षीर पळे आसीबो टिके समय फुटिया द्वारा चीनीटा मेल्ट हो जिवो आर बहुत बढ़िया टेस्ट भी पळे आसीबो। एटी मु गुजराती पाउडर आधा चमच पकई देछि आउ थरे याको गोळेई नबा। वर्तमान फ्लेम को बंद करदबा आउ एथिरे ना 2-3 चमच गाई घी पकेबा। प्रथम रू एथिरे आमे घी जमारू भी यूज करने लास्ट को घी पकेबा द्वारा तार फ्लेवरटा बहुत बढ़िया आसीबो। 2 रे फ्लेमटा को प्रथम मु बंद करने कारण एटा ठंडा हला परे ऑटोमेटिक बहलिया हो जिवो। एटी गोटे तड़का पैन मु नै जाउची एथिरे आमे ड्राई फ्रूट्स को भाजी नबा। प्रथमे घी नै जिबा एथिरे 2-3 चमच जेतेबेले भी आपण तड़का हो अथवा ड्राई फ्रूट्स को छोट पैन रे भाजीबे ना मन रखु गोटे कथा जेतेबेले गरम हो पैनटा फ्लेम को बंद करदेबे तापर से तेल अथवा घी पकेबे नहले नहीं निया लगी जाई पारे किछि भी एक्सीडेंट हो जाई पारे। मुझे गाई घी नहीं जाइए 3-4 चमच मेल्ट हवा को दबा आम घी को पुणी थे गैस को मुझे जलईदेवी स्लो करदेवी फ्लेम को जहाद्वारा कि घीटा टी गरम हो गले फटाफट ड्राई फ्रूट्स गुड़ाक भाजी हो जो क्षीरी रे ना आपण स्वाद हिसाब से जो भी ड्राई फ्रूट्स पकेबे चलो बिना ड्राई फ्रूट्स रे भी ये जो क्षीरीटा बहुत स्वादिया लगी थाए। मु किंतु नॉर्मली आम ओडिया घर मानकरे जेमती काजू किसमिस पड़ी थाए क्षीरी रे से प्रोसेस रे करूची सेति काजू किसमिस मु एठी भाजी नेबी। छोट ताटिया रे गोटे ताटिया काजू नहीं जाइए फाड़ काजू ताकू घी रे मिसई दबा स्लो फ्लेम रे काजू को टिके समय पर्यंत भाजी दबा। किसमिस जमारू भी प्रथम पकेबे नहीं ना किसमिसटा ना जल्दी कुक हो जाए पोड़ी से काजूटा अधा कुक है से किसमिस मिसेबा। वर्तमान आम फ्लेम को बंद करदबा कहीं घीटा गरम अच्छी ए किसमिस आराम से भाजी हो अधिका जमारू भी घी को गरम करेंगे नहीं घीटा जब पोड़ी जाऊँच ना क्षीर स्वादटा बिगड़ी ये मुझे अध ताटिया पर किसमिस नहीं जाइए किसमिस और काजू को टिके गोले नबा फटाफट किसमिसटा भाजी जाए कारण घीटा पूरा गरम अच्छी वर्तमान आ काजू भी अधा भाजी सारी टिके एपट सेपट करदे दीटाकर कलर चेंज हो भल कि भाजी हो काजू और किसमिस कलर चेंज हो सारा और ड्राई फ्रूट्सटा भल कि भाजी सारा क्षीरी को टिके गोले नबा ड्राई फ्रूट्स को घी सहित मिक्स करके ढालीदबा जहाद्वारा कि घीटा भी आधे रही ड्राई फ्रूट्स भी पड़ो भारी स्वादिया लगे क्षीरीटा टिके गोले नबा क्षीरी को आपको रूम टेम्परेचर रे आसला पर्यंत ठंडा करबा जदि आपण फ्रिज रे रखछंती तो एटा जल्दी ठंडा हो जिवो पुणी गाढ़ा भी हो जिवो किंतु बाहर मुआ को रखिबी ठंडा हला परे आपण को चेक करके देखौची।
चाउल खीरीटा रूम टेम्परेचर को आसी सारी ताकू गोटे ताटिया नहीं जावा। आपण देखिपे पूर्व ठारू यहाँ केते गाढ़ा हो जाइए आउ देखिया को भी पूरा बाहाघर खीरी परिका दिशुची। बहुत बढ़िया सुआदिया ये खीरीटा लगी था। बिना खुआरे आराम से आपण कैरामलाइज करी सुगर को एमतिया खीरी घर तैयारी करि परिबे। आ 2 लीटर खीर में आपको तैयारी कली क्वांटिटी भी बहुत गुड़ाए अच्छी। पिस्ता ऊपर पकई गार्निश करनबा। राखी पूर्णिमा हो अथवा दशहरा हो अथवा दीपावली हो सबू पाई ये खीरीटा भल लगी थाए। आउ बंधुबांधव जदि छोट मोट आमर फंक्शन भी अच्छी से भी आम या तैयारी करिपरिबा। रेसिपी विषय आपण मन जहाँ भी क्वेश्चन अच्छी प्लीज कमेंट सेक्शन में शेयर करूँ। ए प्रकार बहुत ऑथेंटिक ओडिया रेसिपी मो चैनल को सब्सक्राइब करनियंतु। राइट साइड रे जो बेल आइकन अच्छी ताको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करंतु, जहाँद्वारा कि मु जहाँ भी वीडियो अपलोड करी ता आपण मान पाखरे नोटिफिकेशन रूप में पहुँची जिवो।